आखिर ये पक्षियां बिना पंख हिलाए हवा में कैसे और क्यों उड़ते हैं? दरअसल इसे बर्ड ग्लाइडिंग कहा जाता है। जब पक्षियां उड़ते उड़ते ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं तो वो अपने पंख को ऐसे फैलाकर हवा के दबाव और तापमान के फर्क का इस्तेमाल करते हैं। इससे वो बिना एनर्जी खर्च किए पंखों को फ्लैप न करके बड़े मजे से ग्लाइडिंग कर पाते हैं, जिस वजह से ये पक्षियां बिना थके काफी लंबी दूरी तय कर लेते हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि ईगल और गिद्ध जैसे पक्षी घंटों तक आसमान में बिना पंख हिलाए उड़ते रहते हैं।